चिड़िया अपनी बेटी की शादी के लिए सजावट करती है, ढेर सारी मिठाई बनवाती है और उसके बाद शादी के कार्ड बांटने निकल जाती है और अपने दोस्त तोते को भी कार्ड देकर आती है। उसके बाद चिड़िया अपनी बेटी को तैयार करती है, लेकिन गांव में अचानक बहुत तेज बारिश शुरू हो जाती है। चिड़िया अपनी बेटी के लिए बहुत परेशान हो जाती है। बारिश की वजह से सारी सजावट भीगने लगती है। लाचार चिड़िया अकेली रो रही होती है, लेकिन तभी तोता अपने दोस्तों के साथ वहां पहुंच जाता है और एक बड़े प्लास्टिक के कवर से ढककर एक नया मंडप बना देता है, जिसके बाद चिड़िया की बेटी की शादी शांति से हो जाती है। चिड़िया तोते का दिल से धन्यवाद करती है, लेकिन तोता रो रहा है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।